इसको? ओह, ये कहाँ मिला तेरे को? ये क्या है? वो है, चिड़िया है। हाँ। नाली में गिरी थी, नजर पड़ी ऐसी। हाय बेचारी। इसको क्या हुआ था देखो। पैदा हुई होगी अभी कि छोटी होगी, कितनी होगी? दूध पिएगी? दूध कम पिएगी? भाई मर जाएगी ना तो। उसको चिड़िया पड़ जाएगी ऐसे। उसको तो पड़ी है।